अस्सलामुअलैकुम, हेलो व्यूवर्स, वेलकम बैक टू अगेन माय यूट्यूब चैनल वुमेन ब्यूटी क्रैक। सो माय डियर फ्रेंड्स, सब कैसे हैं? आई होप आप सब ठीक ठाक होंगे, खैरियत से होंगे, जहाँ भी होंगे खुश होंगे, अपनी लाइफ को एंजॉय कर रहे होंगे। सो फ्रेंड्स, माय डियर्स, आज मैं आप लोगों के लिए अमेजिंग वेरी स्टाइलिश हेयर कट्स लेकर आई हूँ, हेयर स्टाइल्स लेकर आई हूँ एंड हेयर कलरिंग आइडियाज़ लेकर आई हूँ फॉर वुमेन ओवर 30 ओवर 40। प्लस ज़बरदस्त से हेयर कट्स हैं, हेयर स्टाइलिंग हैं और हेयर कलरिंग आइडियाज़ हैं, और किस तरह से आप अपने बालों को ग्रे पैलेटिनियम ग्रे शेड में कन्वर्ट करके अपने बालों की ज़बरदस्त सी लुक क्रिएट कर सकते हैं। लाइट गोल्डन ब्राउन कलर को किस तरह से अपने बालों में ड्राई करवा कर ज़बरदस्त सी लुक ले सकते हैं। जैसे जैसे एज बढ़ती है वैसे ही बालों का कलर चेंज होने लगता है, बाल वाइट होने लगते हैं। तो उन्हीं बालों को लेकर आप अपने बालों की एक रॉयल लुक क्रिएट कर सकते हैं। बालों के कलर्स के साथ, अपने बालों के हेयर स्टाइल के साथ और हेयर कट्स के साथ ज़बरदस्त ये लुक क्रिएट कर सकते हैं। वीडियो में आप देखेंगी बहुत सी ग्रेसफुल लेडीज़ हैं, ओवर 30 ओवर 40 एंड प्लस लेडीज़ हैं। ज़बरदस्त सी इनकी लुक है हेयर स्टाइल की वजह से। इनके हेयर कट्स आप देख सकते हैं, आप इस अपने हेयर कट्स करवाएं। अपने बाल अगर डाई करवाना चाहती हैं तो लाइट्स कलर में डाई करवाएं, क्योंकि लाइट्स कलर के साथ सबसे अच्छी लुक आपको ये मिलेगी कि अगर आपके बाल वाइट भी होते हैं तो वो साथ साथ मिक्स होते रहते हैं आपके हेयर कलर के साथ। तो काफ़ी लंबे टाइम तक आप अपने बालों को अगर डाई नहीं भी करवाएंगी तो वही हेयर कट्स के साथ आपके हेयर डाई चलते रहेंगे। सो फ्रेंड्स, लाइट्स कलर में आप ट्राई कीजिएगा। सबसे ज़्यादा जो आजकल ट्रेंड में है लाइट ग्रे शेड या पैलेटिनियम गोल्ड ग्रे शेड बहुत ज़्यादा ट्रेंड में है, या लाइट ब्लॉन्ड शेड स्पेशली ओल्ड लेडीज़ के लिए बहुत ज़्यादा फिट कलर है। तो आज की वीडियो में आप बिफोर आफ्टर की लुक भी देखेंगी, ज़बरदस्त सी लुक है। तो आप इस तरह से अपने हेयर कट्स भी करवा सकती हैं, अपने बालों को और स्टाइल भी दे सकती हैं। हेयर कट्स के साथ आप अपने बालों को डाई भी करवा सकती हैं लाइट शेड में, अगर आपके बाल कर्ल हैं, थिन हैं, फाइन हैं। तो फ्रेंड्स, आपके लिए आज की वीडियो बहुत ही यूज़फुल होने वाली है। आप हर तरह का हेयर स्टाइल बना सकती हैं और डिफरेंट हेयर कट्स भी हैं। इसी तरह से आप लोगों के लिए ब्यूटीफुल एंड अट्रैक्टिव सी वीडियो लेकर आती रहूँगी। अपना ख्याल रखिएगा, दुआओं में याद रखिएगा। ओके, बाय, टेक केयर, थैंक्स फॉर वॉचिंग माई वीडियोज़।